हेलो। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट आके बोलते हैं कि हम अपनी एक्यूट प्रॉब्लम्स के लिए, वायरल इन्फेक्शन के लिए, गला ख़राब, ज़ुकाम, कफ़ के लिए हम एलोपैथी मेडिसिन लेते हैं ताकि हम जल्दी ठीक हो जाएं और अपने काम पे जाएं। होम्योपैथी मेडिसिन्स तो धीरे धीरे इफ़ेक्ट करती है, ऐसा नहीं है। होम्योपैथी मेडिसिन्स बहुत फास्ट इफ़ेक्टिव हैं। अगर आपकी मेडिसिन सही सेलेक्ट हो गई तो आपको बहुत फास्ट रिलीफ मिलेगा, आप जल्दी काम पे जा सकते हैं। अब मैं आपको सजेस्ट करती हूँ, आप अपनी सभी एक्यूट प्रॉब्लम्स के लिए, वायरल इन्फेक्शन, गला ख़राब, ज़ुकाम, खांसी के लिए, अपने लिए और अपने बच्चों के लिए होम्योपैथी मेडिसिन लीजिए और तंदुरुस्त रहिए, हंसते रहो, खुश रहो।